I'll set your screens on fire. हम उसके हम पे किसका जोर, उम्मीदों के सूरज निकले चारों ओर। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं जेब्रॉनिक्स जुक बार 9400 प्रो डॉल्बी 5.1 चैनल साउंड बार का डिटेल पे साउंड टेस्ट। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको इस मॉडल की अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी है। अगर आपने अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा, जाकर आप देख लीजिएगा। क्योंकि दोस्तों आप सबको पता है हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटल ग्राउंड वीडियो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते। सो जरूर से आप अनबॉक्सिंग वीडियो को देख लीजिएगा। अगर दोस्तों आपको इस मॉडल को परचेस करना होगा तो डेफिनेटली आप इस मॉडल को गुप्ता रेडियोस की ऑफिशियल वेबसाइट से परचेस कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, जाकर आप परचेस कर लीजिएगा। दोस्तों वैसे अभी इस मॉडल का करंट प्राइस चल रहा है 14,500 रुपीज। बट दोस्तों अगर आपको लेटेस्ट प्राइस जानना होगा तो जरूर से आप वेबसाइट पर जाकर देख लीजिएगा कि यार अभी इस मॉडल का क्या लेटेस्ट प्राइस चल रहा है। साथ में दोस्तों यार आज की वीडियो में हम इस मॉडल पर काफ़ी डिटेल पे साउंड टेस्ट करने वाले हैं। हम दोस्तों इसका इंस्ट्रूमेंट टेस्ट करेंगे, वोकल्स क्वालिटी टेस्ट करेंगे, लाउडनेस क्वालिटी भी टेस्ट करेंगे, साथ में बेस क्वालिटी भी टेस्ट करने वाले हैं। साथ में दोस्तों यार हम इस पर मूवीज के ट्रेलर भी प्ले करके देखेंगे एंड देखेंगे कि यार कितना बढ़िया साउंड इफेक्ट हमें मिलने वाला है। सो आप वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा। बाकी दोस्तों यार रेडी रहेगा, जल्दी इस मॉडल का हिंदी पे भी साउंड टेस्ट आने वाला है इंस्टाग्राम पर। सो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैं इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सो यार वक्त ज़्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बीट पे चरण उठाओ, वॉल्यूम थोड़ा बढ़ाओ। Know what time it is? Marvin Devine, Hoover, Axel, and you know how
didn't even get to cross. चलिए दोस्तों, अब अपने सिस्टम पर मूवीज़ के ट्रेलर प्ले करके देखते हैं एंड देखते हैं कि यार कितना बढ़िया साउंड इफेक्ट हमें मिलता है। सो प्लीज़ आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करिए। नमस्कार, ब्रेकिंग न्यूज। सेलफोन सोए औरतें गायब, पागल हुई भीड़। सेल फोन रखने वाला हर व्यक्ति हत्यारा है। I'll set your screens on fire. हम उसके, हम पे किसका जोर। Right now, you're listening to where cinematic audio has been. Because we are so used to hearing sound this way. Captivating. तो दोस्तों, कैसा लगा आपको इस साउंड बार का साउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब आपको बहुत अच्छे तरीके से पता लग गया होगा कि इस मॉडल पर हमें एक्चुअल पर किस तरीके का साउंड परफॉर्मेंस मिलता है। सो मुझे अपना एक्सपीरियंस ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। वैसे मुझे लगता नहीं है कि यार मुझे अपना लाइव एक्सपीरियंस शेयर करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आपने वीडियो को हेडफोन्स के साथ देखा है तो आई थिंक आपको क्लियर पता लग गया होगा कि इस मॉडल पर जो साउंड क्वालिटी है वो कितनी भयंकर हमें मिल जाती है। जैसा कि दोस्तों, जब मैंने आपको इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो दी थी तभी मैंने आपसे बोल दिया था कि यार दोस्तों 15,000 की रेंज में ये दी बेस्ट ऑप्शन है। सो यार आज हमने जब इसे काफ़ी डिटेल में टेस्ट करा है, सो इस हिसाब से तो दोस्तों मैं आपसे आंख बंद करके कह सकता हूँ ये चीज़ को, अगर आप 15,000 में कोई बढ़िया 5.1 चैनल वाला साउंड बार परचेस करने की सोच रहे हैं तो ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। दोस्तों जो इसका बेस था वो इतना थंप के साथ हमें मिल रहा था, हमारा माइक भी अच्छी से कैप्चर नहीं कर पा रहा था। सो बेस क्वालिटी तो दोस्तों सीरियसली बहुत तगड़ी हमें मिल जाती है। वैसे आप लोग टेंशन मत लीजिए, जल्दी इसका डिटेल बेस टेस्ट भी आने वाला है एंड बेस टेस्ट पर हम इस मॉडल का काफ़ी डिटेल पे बेस टेस्ट करेंगे एंड आपको बताएंगे कि यार ओवरऑल कितना भयंकर हमें मिल जाता है। वैसे इसी वीडियो में आपको क्लियर पता लग गया होगा। मतलब दोस्तों यार अगर आप बेस लवर भी है ना तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन ये होने वाला है। मतलब इसी वीडियो में मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर देता हूँ। साथ में दोस्तों यार इस मॉडल पर हमें 525 वाट्स RMS का साउंड आउटपुट मिल जाता है, जिससे दोस्तों इस मॉडल पर हमें लाउडनेस भी काफ़ी कमाल की मिल जाती है। मतलब कि अगर आपका बड़ा हॉल भी है, अगर आप इस मॉडल को वहाँ पे सेट करके रखते हैं तो आपको कोई भी कमी नहीं मिलने वाली है। आप मूवीज़ को काफ़ी तगड़े तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। साथ में दोस्तों यार आप पार्टी स्पीकर वाला भी फील इस साउंड बार के साथ पा सकते हैं। सीरियसली ये चीज़ बोल रहा हूँ मैं, अगर आपके घर में गेट टुगेदर है आपको पार्टी स्पीकर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका ये साउंड बार ही काम चला देगा। साथ में दोस्तों यार अगर मैं मूवी वॉचिंग का एक्सपीरियंस भी बताऊं, वैसे तो हमने इस पर मतलब फ़ोन के साथ ही कनेक्ट करके आपको ट्रेलर्स प्ले करके दिखाए। वैसे दोस्तों इस पर हमें डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिल जाता है। सो टीवी वॉचिंग के लिए एंड मूवी वॉचिंग के लिए भी ये मॉडल काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है। मतलब आपको एक्चुअल 5.1 चैनल सराउंड साउंड का सपोर्ट इस पर मिलेगा। सो मूवी वॉचिंग में तो आपको काफ़ी तगड़ा एक्सपीरियंस मिलेगा। बट दोस्तों जब आप इसे टीवी के साथ कनेक्ट करेंगे तो डेफिनेटली आप HDMI ARC केबल के थ्रू अपने टीवी के साथ इस मॉडल को कनेक्ट करिएगा। दोस्तों अगर आप म्यूजिक लिसनर हैं तो तभी भी आपके लिए ये मॉडल काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इस पर हमें वोकल्स क्वालिटी, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। सो यहाँ पर भी आपको कोई भी कमी नहीं मिलने वाली है। सो ओवरऑल अगर दोस्तों मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बताऊँ तो मेरे हिसाब से ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है एंड 15,000 की रेंज में ये दी बेस्ट ऑप्शन है। आप इस मॉडल को परचेस कर सकते हैं, कोई भी कमी आपको नहीं मिलेगी। सो फ्रेंड्स आशा करता हूँ यार ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।